सो हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल दैट इज नाश गरवाज। और गाइज आज बहुत ही अच्छा दिन है बिकॉज हम लोग जा रहे हैं बाइक की डिलीवरी लेने। भैया की बाइक जो है वो फाइनली पटना आ चुकी है। तो गाइज जब हम किसी भी बाइक की डिलीवरी लेने जाते हैं तो क्या क्या इक्विपमेंट्स हमें कैरी करना चाहिए, सबसे पहले वो मैं दिखाना चाहूँगा आपको। सबसे पहले ये कटर, सो डैट जो बाइक जो रैप की हुई है पूरे तरीके से उसको कट करने के लिए ये। एंड देन एक टूल किट है अपने पास, ये रहा टूल किट गाइज। इसमें है एलंकी की का सेट है एंड देन स्क्रू ड्राइवर है, सो डैट जो छोटे छोटे पार्ट्स जो होते हैं बाइक के उसको डिसमेंटल करके भेजा जाता है बिकॉज वो टूटने का डर मतलब होता है उसमें। तो उसको टाइट करने के लिए ये टूल किट है अपने पास में। तो गाइज अब मैं आपको चाबी दिखाना चाहूँगा बाइक का, जो कि मेरे पास में है, बट वीडियो पे बने रहिए सो डैट मैं आपको बाइक दिखाऊँ। ये रहेगा इस चाबी, मैं ब्रांड अभी जो है वो नहीं दिखाऊंगा आपको। इस वीडियो पे बने रहिए सो डैट आप देख पाएँ कि कौन सी बाइक आ चुकी है हमारे पटना में। और गाइज ये बाइक सिंगल पीस है पटना में, एक भी बाइक और नहीं है ये। तो ये रही द की ऑफ हैप्पीनेस। तो गाइज बने रहिए वीडियो पे, आगे अब सीधा लेके चलते हैं आपको हम जहाँ पे डिलीवरी मिलने वाली है। फाइनली वी आर ऑन द डिलीवरी स्पॉट और बाइक उतारने की प्रोसेस हो चुकी है स्टार्ट। और जो लेबर लोग हैं वो लोग ट्राई कर रहे हैं। धर्मेंद्र भैया खुद ऊपर चढ़ चुके हैं ऊपर। स्टिल मिस्ट्री गाइस कि कौन सी बाइक है ये। तो पहले ये जो ट्रक है, ट्रक से आने वाला है इस ऑटो के ऊपर। डिफरेंस इतनी है, अब देखते हैं। बस बाइक अच्छे से उतर जाए यार। तो गाइज ये रही अपने CBR 650F जो कि पीछे लगी है। और भैया बस
गाइस ये रही अपनी CBR 650F जो कि आ चुकी है हमारे गैराज में, बोले तो भैया के गैराज में। तो गाइस अब जो नेक्स्ट वीडियो मेरा रहेगा ऑब्वियस है इसी बाइक के ऊपर रहेगा, क्योंकि गाइस मैं आज अपना हेलमेट लाया नहीं हूँ जिसमें GoPro मैं माउंट कर पाऊँगा, तो जैसे इस पर व्लॉगिंग कर नहीं पाया इस पर। तो गाइस नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा CBR 650F पे रहेगा। अगर ये जो है ये है अपने बिहार की सबसे पहले 650F। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ डू लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड शेयर। When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.